सर बच्चे को खांसी बहुत ज्यादा है, कोई अच्छी सी सिरप बता दो। देखिए दुनिया की सबसे अच्छी सिरप 23 रुपए की मिलती है भारत के सभी जन औषधि केंद्रों से। लेकिन खांसी को अगर ठीक करना है तो आयुर्वेद के हिसाब से बच्चे को बहुत ज्यादा शुगर वाला खाना ना दो। अगर बच्चे को ज्यादा चावल, आलू, दूध, दही, फल बहुत ज्यादा देंगे तो उसकी लेस लेस सी बन के गले में चिपक जाती है, जिससे खांसी हो जाती है। अगर बच्चा तीनों टाइम हरी सब्जी खाएगा, दाल रोटी खाएगा, दलिया खिचड़ी खाएगा, फिर खांसी हो नहीं सकती। हरी सब्जी का काम होता है, हरी सब्जी का काम है गले की सफाई करना, तो ये दे दो। बाकी आगे से खांसी ना हो उसके लिए बच्चे को गर्मियों में भी 2-3 घंटे सुबह, 2-3 घंटे शाम बाहर लेके जाओ। अगर बच्चे 22-22 घंटे पंखे में रहेंगे तो उसे खांसी जुकाम ठीक नहीं। हाँ जी।